Hello guys, after entering 0 degrees cafe, this quote taken my attention. My head says gym, but my heart says fries. Indeed, it is relatable. Atmosphere was okay, interior was also okay, but the music was really good. आउटलेट थोड़ा छोटा था, थोड़ा सफोकेटिंग सा था. हमने ऑर्डर किया क्लासिक गार्लिक ब्रेड एंड पेरी पेरी फ्राइज, बट माई बेबी वॉज हैप्पी विथ पोटैटो चिप्स. ये आउटलेट जो है सीपी में मिडिल सर्कल ब्लॉक एल में है. ऑल दो वहाँ पे बहुत सारे 0 डिग्रीज के आउटलेट्स हैं. फिर हमने ये जायंट शेक ऑर्डर किया जिसका नाम था ब्राउनी फ्रीक शेक. पेरी पेरी फ्राइज में ऊपर जो है 2 तरह की मायो थी, तंदूरी एंड क्लासिक मायो. गार्लिक ब्रेड में ऊपर एक ऑलिव लगा दिया था बस. शेक पे ऊपर पूरा व्हिप्ड क्रीम था, चारों तरफ ब्राउनी थी और एक चोको बार लगी हुई थी. फूड प्रेजेंटेशन एंड टेस्ट आई रेटेड एज 7, बट फॉर एटमॉस्फेयर आई रेटेड 5. पान जो है आउटलेट के बाहर एक ठेला है, वहाँ मिल जाएगा.